बनाते उकडीचे मोदक। वैसे तो ये मैं पहली बार बना रहे, पर पहले मैंने सोचा कि मैदे वाला बनाते, फिर मैंने सोचा कि नहीं मैदे वाला नहीं आटे वाला बनाते। हाँ दोनों में फीलिंग यही जाएगा, खाली क्या है मैदे या आटे का रोटी को पतला पतला बेलने का और मोदक जैसा शेप देके उसको तेल में डीप फ्राई करने का। फिर क्या मैंने दोनों कैंसिल किया, सोचा हमारा जिंदगी भी तो मैदे और आटे जैसा हो गया है, बप्पा को क्या को किया ना कुछ अच्छा बनाते उकडीचे मोदक। अयो ये ऑथेंटिक भी है और टेस्ट के बारे में तो पूछो ही मत, सच्ची बता रहा है बहुत ही टेस्टी। हाँ तुम देखो तो देखो, सबसे पहले पैन में 1 चम्मच घी लेने का। अभी इसमें ताजा वाला 1.5 कप घिसेला नारियल, देखो आप लोगों सूखा नारियल भी ले सकता है, जो सूखा कोपरा आता है ना उसको इंग्लिश में क्या बोलते हैं रे धनिया? भैया डेसिकेटेड कोकोनट। हाँ जो